बढ़ते बात रांची की करते हैं। रांची में जाम हुई बंदूकों ने पुलिस विभाग की पोल खोल दी। छोटा नागपुर के महाराज को गार्ड ऑफ ऑनर देने के मौके पर पुलिस जवानों की बंदूकें चल नहीं पाई। कुछ फायर हुए, लेकिन इस वाकये से कई अहम सवाल खड़े हो गए। हालांकि पुलिस के आला अधिकारी बंदूकों के न चलने की घटना को तूल नहीं देना चाहते हैं, लेकिन सवाल उन्हीं अधिकारियों से है कि क्यों बंदूकों का रखरखाव ठीक से नहीं किया गया है। पहला, दूसरा, तीसरा और अटक अटक कर 6 गोलियां चल ही गई। गनीमत है कि झारखंड पुलिस महकमे की बंदूकें चल गई, लेकिन बंदूकों के चलने और 6 राउंड फायर के बाद भी झारखंड पुलिस का सर शर्म से झुका हुआ है। शर्मिंदगी का सबब क्या है, ये हम आपको बताएंगे। सबसे पहले इस तस्वीर में कंधों पर बंदूक रख के फायरिंग के लिए तैयार जवानों को देखिए। दरअसल ये जवान छोटा नागपुर के महाराजा को गार्ड ऑफ ऑनर देने के लिए तैयार खड़े हैं। राजकीय सम्मान के मुताबिक दिवंगत महाराज के शव को तिरंगे में लपेटकर अंतिम संस्कार के लिए ले जाना था। परंपराओं का पालन किया जा रहा था। अब बारी गार्ड ऑफ ऑनर देने की थी। तैयार जवानों की टोली को अपने कमांडर का आदेश मिलता है, लेकिन बंदूकें जवानों का साथ नहीं दे पाती। इन बंदूकों को एक साथ चलना था, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। देखिए कैसे झारखंड पुलिस के जवानों की बंदूकों ने फायर करने में कितना वक्त लिया। पहला फायर 12वें सेकंड में, दूसरा फायर 13वें सेकंड में, तीसरा फायर 24वें सेकंड में, चौथा 27वें सेकंड में, पांचवा फायर 30वें सेकंड में और आखिरी फायर 32वें सेकंड में। वहीं दूसरा जवान जाम हो चुकी बंदूक के बोल्ट से मशक्कत कर रहा है। शायद उसे इस बात का एहसास हो गया था कि बंदूक न चलना उसके विभाग के लिए शर्मिंदगी का सबब बन सकता है। वहीं तीसरा जवान बंदूक को कंधे से उतार जमीन पर रखकर ठीक करने की कोशिश करते दिखता है। ये जवान जैसे तैसे बस बंदूक को एक बार फायर करने के लायक बनाने की पूरी कवायद में जुटा हुआ है। झारखंड नक्सल प्रभावित सूबा है। बंदूकों के ना चलने की घटना से कई सवाल खड़े होते हैं। क्या ऐसी बंदूकों के सहारे नक्सलवाद से लड़ाई होगी? असलहों का रखरखाव क्यों नहीं किया जा रहा है? खराब बंदूकों की मरम्मत पर ध्यान क्यों नहीं दिया जा रहा है? क्या आउटडेटेड असलहों की वजह से जवानों की जिंदगी खतरे में नहीं? पुलिस अधिकारी अब इस मामले में ये तर्क दे रहे हैं कि ये बंदूकें फील्ड में तैनात जवानों को नहीं दी जाती, ये बस परंपराओं को निभाने में ही इस्तेमाल होती है। इसके लिए 2 बातें स्पष्ट रूप से बताना चाहते हैं और वो दोनों बातें इम्पोर्टेंट हैं। एक तो कि वो एक सेरेमोनियल फंक्शन था जिसमें हम लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए एक कार्रवाई होती है जिसमें हम लोग गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं और उसके बाद यदि वो राजकीय सम्मान होता है तो हम लोग कंधे पे हथियार रख के सिंबॉलिक फायरिंग भी करते हैं। दलीलें कुछ भी हो, पर सच नहीं बदलता। जरूरत है तो बस गलती को सही समय पर पहचान कर ठीक करने की, ताकि इसका खामियाजा जवानों को अपनी जान देकर ना चुकाना पड़े। आकाश, न्यूज़ 24 रांची।